اتنی تاخیر سے مت مل کے ہمیں صبر آ جائے اور پھر ہم بھی نظر تجھ سے چرانے لگ جائے۔ میں محترمہ شائستہ ثنا صاحبہ سے گزارش کر رہا ہوں تشریف لائیں اور اپنے کلام سے نوازیں۔ جو لوگ باہر کھڑے ہیں اپنی ضرورتوں سے فارغ ہو چکے ہیں وہ جلدی سے اگر اپنی جگہ پر تشریف رکھیں، کیونکہ اب آپ کو علی بارہ بنکوی، دل خیر آبادی، جناب ڈاکٹر ماجد دیوبندی، ان حضرات کا کلام سننا ہے۔ جلدی سے اگر اپنی اپنی نشستیں اختیار کر لیں۔ محترمہ شائستہ ثنا مائک پر۔ معزز حضرین، صدر محترم، شورا اکرام، آپ سب کو سلام کرتی ہوں، آداب کرتی ہوں، گزارش کرتی ہوں پچھلی صفوں میں جو حضرات تشریف رکھتے ہیں اگر وہ تھوڑا سا آگے آ جائیں گے بڑی مہربانی ہوگی، بڑی عنایت ہوگی، تھوڑا سا زحمت ضرور ہوگی، ٹھنڈ زیادہ ہے، تو اگر آپ آ جائیں گے تو مجھے لگے گا کہ آپ اپنے مہمانوں سے کتنی محبت کرتے ہیں۔ پلیز میں گزارش کرتی ہوں آپ آگے آ جائیے، تھوڑا اچھا ہو جائے گا ماحول۔ اور ایک بار پھر آپ سب کے بیچ حاضر ہوئی عالم بھائی کا بہت شکریہ ادا کرتی ہوں، ایک بار انہوں نے پھر مجھے حکم دیا اور میری حاضری ہوئی۔ کوشش کرتی ہوں اپنے شعروں سے آپ کو جوڑوں، ابھی آپ کو بہت اچھے شاعروں کو سننا ہے۔ محترم ماجد دیوبندی صاحب، دل خیر آبادی، علی، سب کو سننا ہے۔ زیادہ وقت نہیں لوں گی، بس کچھ شعر آپ کی خدمت میں حاضر کرتی ہوں، یہاں سے اپنی بات شروع کرتی ہوں۔ چار بسرے حاضر کرتی ہوں، بالکل آج کی سچائی، اگر آپ کو لگے میں نے کچھ کہنے کی کوشش کی ہے تو آپ سب کی دعائیں مجھے چاہیے، پیش کرتی ہوں۔ زندگی کے لیے مر مر کے جیا جاتا ہے، زندگی کے لیے مر مر کے جیا جاتا ہے، خون کا گھونٹ بھی ہنس ہنس کے پیا جاتا ہے، خون کا گھونٹ بھی ہنس ہنس کے پیا جاتا ہے۔ ہم نے دیکھا ہے کہ دو برس کی روٹی کے لیے، ہم نے دیکھا ہے کہ دو برس کی روٹی کے لیے، اب تو ماں باپ کا بٹوارا کیا جاتا ہے، اب تو ماں باپ کیا کہنا شائستہ، واہ واہ واہ، اب تو ماں باپ کا بٹوارا کیا جاتا ہے۔ بہت شکریہ، میں پڑھتی ہوں، حاضر کرتی ہوں۔ محترمہ والدہ صاحبہ کی بھی دعائیں ملتی ہیں بھرپور، سلام کرتی ہوں ان کے خلوص کو، ان کی محبت کو، میں حاضر کرتی ہوں۔ زندگی کے لیے مر مر کے جیا جاتا ہے، خون کا گھونٹ بھی ہنس ہنس کے پیا جاتا ہے، خون کا گھونٹ بھی ہنس ہنس کے پیا جاتا ہے۔ ہم نے دیکھا ہے کہ دو برس کی روٹی کے لیے، ہم نے دیکھا ہے کہ دو برس کی روٹی کے لیے، اب تو ماں باپ کا بٹوارا کیا جاتا ہے، اب تو ماں باپ کا بٹوارا کیا جاتا ہے، اب تو ماں باپ کا بٹوارا کیا جاتا ہے۔ بہت شکریہ۔ چار مصرے اور حاضر کرتی ہوں، بطور خاص دیکھیں۔ دل کو ڈستے ہوئے موسم کی طرح لگتی ہے، یوں بھی ہوتا ہے خوشی غم کی طرح لگتی ہے، یوں بھی ہوتا ہے خوشی غم کی طرح لگتی ہے۔ جب بھی پردے سے چلا جاتا ہے ساجن میرا، جب بھی پردے سے چلا جاتا ہے ساجن میرا، عید بھی مجھ کو محرم کی طرح لگتی ہے، عید بھی مجھ کو محرم کی طرح لگتی ہے، عید بھی مجھ کو محرم کی طرح لگتی ہے۔ بہت شکریہ۔ واہ واہ واہ، بہت شکریہ ادا کرتی ہوں چھوٹی بہن رچی کا، محبت اس کی،
देखिए मैं महसूस कर रही हूँ कि आप लोग या तो थक चुके हैं बहुत ज्यादा या सर्दी ने आपको जकड़ रखा है, तो मैं थोड़ी देर के लिए गुजारिश करती हूँ, अगर आप इजाजत दें मुझे तो मैं फिर आगे का सफर शुरू करूँ, नहीं तो फिर मैं अपनी जगह ले लूंगी। आप मुझे बताएं कि मैं आप सुनना चाहते हैं, ऐसे नहीं बिल्कुल मैं मायूस हो जाऊंगी इस तरह से आप। देखिए ये तो ये बात तो तय हो चुकी है कि ये सुनना चाहते हैं, लेकिन खुदा करे आप ये समझ पाए कि ये क्या सुनना चाहते हैं। अगर आप ये समझ गई तो काम बन जाएगा। ये सुनना चाहते हैं इस बात का सबूत है कि ये लोग अपनी अपनी नशिस्तों पर आकर बैठ रहे हैं, इसका मतलब है ये सुनना चाहते हैं। एक बार तालियों की गूंज में बताइए क्या आप क्या सुनना चाहते हैं। मैं पढ़ती हूँ, देखिए, अब कहाँ काम कबूतर से लिया जाता है, आपका इंटरनेट का जमाना, मेरा ये शेर पेश करती, मेरा ये मतलब पेश करती हूँ, देखे, अब कहाँ काम कबूतर से लिया जाता है, ये मतलब मैं जितने भी नौजवान हैं उनकी नस करती हूँ, पेश करती हूँ, देखे, अब कहाँ काम कबूतर से लिया जाता है, अब कहाँ काम कबूतर से लिया जाता है, अब कहाँ काम कबूतर से लिया जाता है, आजकल इश्क मोबाइल पे किया जाता है, आजकल इश्क मोबाइल पे किया जाता है, आजकल इश्क मोबाइल पे किया जाता है। और शेर हाजिर करती हूँ, देखे, उंगलियां रोज किया करती हैं बातें उनसे, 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 प्यार का काम मैसेंजर से लिया जाता है, प्यार का काम मैसेंजर से लिया जाता है, उंगलियां रोज किया करती है बातें उनसे, प्यार का काम मैसेंजर से लिया जाता है, आजकल इश्क मोबाइल पे किया जाता है। और ये शेर पढ़ती हूँ, देखे, प्यार की मैं को जरूरत नहीं पैमानों की, क्या कहना, वाह, प्यार की मैं को जरूरत नहीं पैमानों की, प्यार की मैं को जरूरत नहीं पैमानों की, प्यार की मैं को जरूरत नहीं पैमानों की, प्यार का जाम निगाहों से पिया जाता है। शाइस्ता सना, शाइस्ता सना, आ जाइए आ जाइए। मैं शाइस्ता सना साहिबा के बारे में आपको बता दूं कि ये आज थोड़ा सा देर से यहाँ पहुंच सकी, असल में आज दोपहर में इन्होंने 1:30 बजे कानपुर से बुलेट ट्रेन पकड़ ली थी जो 7 बजे लखनऊ पहुंची, तो जाहिर है कि ये थोड़ा देर से लखनऊ पहुंची और फिर वहां से यहाँ तक आने में और इन्हें थोड़ा सा सफर में वक्त लगा, देर से पहुंच सकी इसलिए थकी हुई थी, तो मैंने थोड़ा सा वक्त दिया कि ये जरा सा नॉर्मल हो जाए, उसके बाद इन्हें माइक पर बुलाऊं। अब मैंने वक्त दिया है तो इसका मतलब ये है कि इन्हें आपकी भरपूर खिदमत करनी है। आप इनसे एक गजल और सुनिए, उसके बाद एक खूबसूरत सा गीत इनसे सुना जाएगा, आप जरा सा तालियां बजा के इनका मूड बना दें ताकि ये आपकी बेहतर खिदमत करें। मैं हाजिर करती हूँ, बहुत शुक्रिया नदीम भाई, गजल के लिए हुक्म है, लेकिन चाहती हूँ गजल से पहले एक मतला आप सबकी खिदमत में हाजिर करूं। बिहारी लाल अंबर जहाँ कहीं भी है, अगर यही है तो वो जल्दी से मेरे पास आ जाए। बिहारी लाल अंबर मतला हाजिर करती हूँ बतौर खास। ये मोहब्बत नहीं है तो क्या चीज है, आईने से मैं नजरें चुराती रही, आईने से मैं नजरें चुराती रही, रात भर आपका नाम कागज़े पे मैं, रात भर आपका नाम कागज़े पे मैं रोज लिखती रही और मिटाती
रही अर मिटाती रही रोज लिखती रही अर मिटाती रही। बहुत शुक्रिया, एक मतलब और पढ़ती हूँ देखे। हौसलों ने बहुत साथ मेरा दिया, दिल न चाहा मगर मुस्कुराना पड़ा, दिल न चाहा मगर मुस्कुराना पड़ा। सामना तेरा रुसवाइयों से न हो, सामना तेरा रुसवाइयों से न हो, इसलिए आंसुओं को छुपाना पड़ा, इसलिए आंसुओं को छुपाना पड़ा, इसलिए आंसुओं को छुपाना पड़ा। वाह वाह वाह, बहुत शुक्रिया। एक गजल का मतलब हाजिर करती हूँ बतौर खास। देखें आप सभी बहुत जिम्मेदार लोग नजर आ रहे हैं। कुर्सी पे बैठने का मतलब ये नहीं है कि आप बिल्कुल दाद ना दें या बाबा ना करें। आपको कुर्सी मिली है तो आप भी थोड़ी बहुत दाद दे सकते हैं। मैं हाजिर करती हूँ देखिए एक गजल का मतलब पेश करती हूँ बताने का। आज कल मेरे दीदार के वास्ते उसकी आंखों के तारे चमकते नहीं, आज कल मेरे दीदार के वास्ते आज कल मेरे दीदार के वास्ते, आज कल मेरे दीदार के वास्ते उसकी आंखों के तारे चमकते नहीं, उसने छोड़ी है जिस दिन से मेरी गली, मेरी खिड़की के पर्दे सरकते नहीं, आज कल मेरे दीदार के वास्ते, आज कल मेरे दीदार के वास्ते उसकी आंखों के तारे चमकते नहीं, उसने छोड़ी है जिस दिन से मेरी गली, मेरी खिड़की के पर्दे सरकते नहीं आज कल। और ये शेर हाजिर करती हूँ बतौर खास देखे। ये मोहब्बत नहीं है तो क्या चीज है, सुनी सुनी मेरे दिल की दहलीज है, ये मोहब्बत नहीं है तो क्या चीज है, सुनी सुनी मेरे दिल की दहलीज है, वो नहीं है तो अब मेरा ये हाल है, मेरे हाथों के कंगन खनकते नहीं, आज कल मेरे दीदार के वास्ते उसकी आंखों के तारे चमकते नहीं, उसने छोड़ी। और गजल का ये शेर हाजिर करती हूँ। इरशाद इरशाद, आप सभी जिम्मेदार हैं, मैं अपना ये शेर आप सबकी अदालत में रखती हूँ। इश्क मोहब्बत प्यार पहले भी होता था, आज भी होता था, होता है, फर्क क्या है सुन के बता दीजिएगा। आपकी दाद मुझे मिल गई तो मैं समझूंगी कि मैं कामयाब हो गई। मेरे शेर में पेश करती हूँ बतौर खास देखे। आज कल मेरे दीदार के वास्ते रूह को छोड़कर जिस्म से प्यार है, जिसको देखो हम उसका तरफदार है, रूह को छोड़कर जिस्म से प्यार है, जिसको देखो हम उसका तरफदार है, क्या मोहब्बत की पाकीजगी के लिए नौजवानों के दिल अब धड़कते नहीं, आज कल मेरे दीदार के वास्ते उसकी आंखों के तारे
चमकते नहीं उसने छोड़ी है जिस दिन से मेरी गली। और मेरा ये शेर हाजिर करती हूँ मैं आप सबकी अदालत में रखती हूँ, मेरी बहनें यहाँ तशरीफ रखती हैं, मैं इस शेर में मेरी बहनों को शरीक करती हूँ और ये शेर हाजिर करती हूँ बतौर खास। आज कल मेरे दीदार के वास्ते मेरी बहनों वो घर हो के बाजार हो, किससे क्या कहना है खुद समझ मेरी बहनों वो घर हो के बाजार हो, किससे क्या कहना है खुद समझदार हो, यूं जियो जैसे खुददारियों के सजल टूट जाते हैं लेकिन लटकते नहीं। आजकल मेरे दीदार के वास्ते उसकी आंखों के तारे चमकते नहीं, उसने छोड़ी है जिस दिन से मेरी गली। और आखिरी शेर हाजिर करती हूँ, देखिए मक्ते का शेर। आज कल मेरे दीदार के वास्ते दिल से दिल को अगर कोई राहत नहीं, ऐसे रिश्तों की कोई हकीकत नहीं, दिल से दिल को अगर कोई राहत नहीं, ऐसे रिश्तों की कोई हकीकत नहीं, ऐसा ना जैसे शीशे के गुलदान में फूल कागज के हो तो महकते नहीं। आज कल मेरे दीदार के वास्ते उसकी आंखों के तारे चमकते नहीं। आगीर के लिए हुक्म है, अगर आप सब भी इजाजत दें तो मेरा हौसला बढ़ेगा, मैं हाजिर करती हूँ एक गीत मैं पढ़ती हूँ। मेरा एक गीत है, गांव की एक ऐसी लड़की का गीत है जिसका प्रेमी परदेश गया है, वो क्या महसूस करती है उसकी कुछ तस्वीरें मैंने बनाई हैं, पेश करती हूँ बताओ। जी जी पढ़िए। दिल डसता है ना तो प्यार डसता है, दिल डसता है ना तो प्यार डसता है, अखियों को तेरा इंतजार डसता है, दिल डसता है ना तो प्यार डसता है। बहुत शुक्रिया, बहुत कंजूसी से बहुत बखीली से काम लिया आपने, लेकिन मैं गीत पढ़ती हूँ, मेरे साथ साथ सफर करेंगे, मुझे अच्छा लगेगा, मैं पढ़ सकूंगी, पेश करती हूँ देखिए। दिल डसता है ना तो प्यार डसता है, दिल डसता है ना तो प्यार डसता है, अखियों को तेरा इंतजार डसता है, दिल डसता है ना तो प्यार डसता है, अच्छा नहीं लगता है दिन ये सुहा, अच्छा नहीं लगता है दिन ये सुहाना, बिनती करूं तो से मेरी बात ना भुलाना, बिनती करूं तो से मेरी बात ना भुलाना, जाके बायरिया सजन से बताना, जाके बायरिया सजन से बताना, सुने सुने घर में सिंगार डसता है, दिल डसता है ना तो प्यार डसता है, अखियों को तेरा इंतजार डसता है, दिल डसता है ना तो प्यार डसता है। और ये बन हाजिर करती हूँ देखे। सुबह को बगिया में फूल नहीं महके, सुबह को बगिया में फूल नहीं महके, तेरे लिए इधर उधर आंख मेरी भटके, तेरे लिए इधर उधर आंख मेरी भटके, रह जाए दिल मेरा सीने में सिसके के, रह जाए दिल मेरा सीने में सिसके के, तुम नहीं आते तो द्वार डसता है, दिल डसता है ना तो प्यार डसता है, दिल डसता है ना तो प्यार डसता है। और आखिरी बंद देखे।
रूठ गई निंदिया तो रात भर जागे, रूठ गई निंदिया तो रात भर जागे, धूल उड़े बिरहा की अखियों के आगे, धूल उड़े बिरहा की अखियों के आगे, तुम्हो परदेश में तो दिल कैसे लागे, तुम्हो परदेश में तो दिल कैसे लागे, ऐसे में तो फूलों का हार दसता है दिल।